दीपक जी, आपके कमेंट पर आपके नाम के शायरी जो ध्यान से सुनिएगा आप। दीपक रोशनी से भरा चारों तरफ दीप जला देता है। दीपक रोशनी से भरा चारों तरफ दीप जला देता है। नाम का अर्थ है दीप्ति, नाम का अर्थ है दीप्ति। राशिफल मीन बता देता है। घुट घुट के जी रहा हूँ किसी के याद में यारो, घुट घुट के जी रहा हूँ किसी के याद में यारो। कैसे किसी के याद में, कैसे किसी की याद में जीना और मरना है, ये तो समय बता देता है। कैसे किसी की याद में जीना और मरना है, ये तो समय बता देता है।